Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, dear students, Assalamu alaikum. Welcome to the lecture series in respect of learning management systems with the course code of CSC 350 from the virtual campus, COMSAT Institute of Information Technology, Islamabad. Students, as you know, this lecture is in continuation of the software Moodle, M-O-O-D-L-E, which we started in the last few lectures. We will continue the same because this software, we are almost in the start of this software. So, in continuation of the previous lecture, let us now move on to the next lecture related to the Moodle. Just to remind you, Moodle stands for Modular Object Oriented Dynamic Learning Environment. So object oriented is the beauty of this software. According to our need and requirement, we can use this software for the purpose of learning. The module of our interest can be developed and we can upload, we can share with the students, we can assign them certain task, homework, and then this homework can be received through modular, through this Moodle, Moodle modular, and after the grading of these assignments or the homework of the students, they can be informed about their possible grades. So students, before we start our today's discussion, let us now review what we have done in the last lecture. In the last lecture, we discussed e-learning standard support, which is provided in the Moodle, and in Moodle, e-learning is a greater facility for the students who are either employed or busy somewhere, or they are unable to regularly attend classes, or even if they are regular students and they want to attend their teachers anytime they want. So since the teacher cannot be physically available every time, so this software facilitates both the teachers and the students for the purpose of learning. So e-learning system actually is a greater support in Moodle. So whenever, wherever, anytime, the students can use the databases and they can access the learning module in order to develop their learning skills, and they can then develop their assignments assigned by the teacher or the system. We also discussed the brief development history of Moodle and a very important concept which is EOL, or the end of life. Now this end of life or end of after sale service, these concepts are interrelated, but at the same time they are different as well. The end of life concept was when a software or the product is targeted to be either replaced by a new product, or it is going to end and some alternative product is being introduced by the manufacturer or the vendor. So this EOL is applied. So EOL is equally applicable to the software, to the products which are in the market. We discuss the examples of cell phone, we discuss the examples of car and some other durable products. And the end of service was the concept which we discussed. Basically, when a product is introduced and a warranty card or a guarantee card is associated or attached with the product, which actually mentions ke kab tak
इसके आफ्टर सेल सर्विस जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। फिर हमने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस किया कि आखिर इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, कि एंड ऑफ सर्विस और या एंड ऑफ मेंटेनिंग सर्विसेज या एंड ऑफ लाइफ, इन दोनों में लिंकेज क्या है। तो मेन लिंकेज बेसिकली इस तरह रखा गया है कि फर्म या मैन्युफैक्चरर जो है वो सस्टेन करना चाहता है, कंज्यूमर्स में वो पॉपुलर रहना चाहता है फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ इनोवेशन, ये नए आइडियाज, न्यू मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक्स, नई टेक्नोलॉजी, नई फैसिलिटीज के साथ मैन्युफैक्चरर जो है वो मार्केट में रहना चाहता है। इसके अलावा वो कंपीटिंग वर्ल्ड में अपने कंपेटिटर्स के साथ कंपीट करना चाहता है और कंपीट करते हुए अपने कस्टमर्स को लूज नहीं करना चाहता, बल्कि कोशिश होती है कि नए से नए कस्टमर्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स जो हैं वो अट्रैक्ट कर सके। फिर इसके पैडागॉजिकल अप्रोच हमने डिस्कस की, फिर मॉडल कॉन्फ्रेंसेस का कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया, और फिर इसकी अडॉप्शन हमने डिस्कस की, और ये डिस्कस किया कि इस वक्त जो मॉडल है, मॉडल इस वक्त मार्केट का कितना बड़ा शेयर जो है वो एक्वायर कर चुका है। ये तकरीबन इस वक्त वर्ल्ड्स सेकंड लार्जेस्ट शेयर जो है वो इसके पास है, और बाकी अब इसका शेयर शायद इससे भी ज़्यादा होता, लेकिन चूंकि सिमिलर लोकलाइज्ड कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर जो है वो इसी पैटर्न पे बहुत सारे मुल्कों में, बहुत सारे तालीमी इदारों में, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हाउसेस ने डेवलप किए हैं, और वो ये फैसिलिटी कस्टमाइज तरीके से अपनी लोकल कंज्यूमर्स को, लोकल कस्टमर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्योंकि कंप्यूटर एजुकेशन जो है वो बड़ी तेज़ी से फैली है, और इंसानी तारीख में इससे बड़ा रेवोल्यूशन जो है वो नहीं आया जितना कि कंप्यूटर की एजुकेशन और कंप्यूटर की डेवलपमेंट में और इनोवेशन में आया है। तो इसलिए किसी वेंडर का भी, किसी मैन्युफैक्चरर का भी, या किसी सॉफ्टवेयर हाउसेस का या सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट्स का कि डोमिनेंस जो है वो कोई एवर लास्टिंग नहीं है, इसलिए कि इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, और फ्री एंट्री और फ्री एग्जिट के फ्री मार्केट प्रिंसिपल के मुताबिक तकरीबन सबको ये आज़ादी हासिल है कि वो इनोवेट करें और अपने सॉफ्टवेयर को और अपनी इसी किस्म की प्रोडक्ट्स को मार्केट में लेकर आए। तो आप भी, आपको ये इंट्रोड्यूस करवाने का मकसद यही है कि आप भी इसके ऊपर मज़ीद इनोवेशन करके आप एक नए सॉफ्टवेयर के साथ, नई प्रोडक्ट के साथ मार्केट में एंटर हो सकते हैं। आप जॉइंट वेंचर कर सकते हैं, आप ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फर्म्स के साथ एज एम्प्लॉई, एज ए पार्टनर आप नई प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं ऑन द सेम पैटर्न। आपकी प्रोडक्ट में और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसमें एक सबसे बड़ी जो तब्दीली एक्सपेक्टेड हो सकती है वो ये कि आपने पाकिस्तानी एजुकेशन सिस्टम में रहकर क्या डिफ़िकल्टीज देखी, क्या नई नीड्स जो अराइज हो रही हैं उनको देखा, टीचर स्टूडेंट को के रिलेशनशिप को किस तरह फर्दर स्ट्रेंथन किया जा सकता है लर्निंग के पर्सपेक्टिव में उसको देखा। इसके अलावा असाइनमेंट की जो न्यू होराइजन है, नई जो असाइनमेंट की नीड्स जो है अराइज हो रही हैं कि जिसमें प्लेजरिज्म जो है, कॉपिंग, चीटिंग के पर्सपेक्टिव जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता उनको ज़ीरो की तरफ लाया जा रहा है, उन ज़रूरियात को मद्देनज़र रख के हम किस तरह से ये कर सकते हैं। इसके अलावा एक और जो बड़ा चैलेंज आज के स्टूडेंट्स को जो हो सकता है, अगर वो इस किस्म का लर्निंग सिस्टम कोई डेवलप करना चाह रहे हैं, देखिए कंप्यूटर साइंस जो है, मैं इसको
किसी ज़माने में जिस तरह मैथमेटिक्स को लैंग्वेज ऑफ साइंसेस कहा जाता है, तो उसको लैंग्वेज ऑफ साइंसेस अगर कहा जाता है, तो मैं इसको कंप्यूटर साइंस की तालीम को मैं इसको बॉडी ऑफ दी डिफरेंट डिसिप्लिन कह सकता हूँ। इसलिए कि जब हमने पढ़ना शुरू किया था तो उस वक्त कंप्यूटर जो था वो बहुत कम जगहों पे होता था, लेकिन इसकी ज़रूरत बड़ी तेज़ी से महसूस होने लगी और विद इन द पीरियड ऑफ 20 ईयर्स इस वक्त कंप्यूटर साइंस जो है वो हमारा ओढ़ना बिछोना है। ये सिर्फ एक अलहदा से अब डिसिप्लिन नहीं रहा, बल्कि जिस तरह मैंने कहा कि ये एक सोल और बॉडी की हैसियत अख्तियार कर गया है, तो आप इन ज़रूरतों को मद्देनज़र रखते हुए डिफरेंट फील्ड ऑफ साइंसेस में आप उन ज़रूरतों को एड्रेस करके मॉडल के पैटर्न पे एक अच्छा इससे बेहतर सॉफ्टवेयर लर्निंग पर्पस के लिए डेवलप कर सकते हैं। कुछ ज़रूरियात मैं आपके साथ शेयर करूं कि मेडिकल साइंसेस से लेकर, किसी ज़माने में मेडिकल साइंसेस में स्टैटिस्टिकल टूल्स की ज़रूरत महसूस नहीं होती थी, लेकिन एडवांस कंट्रीज़ में स्टैटिस्टिकल साइंसेस का सब्जेक्ट जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया गया और डॉक्टर्स को ये टेक्निक सीखनी पड़ी और इस तरह से कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की मदद से फिर इन टेक्निक्स की एप्लीकेशन उनको सिखाई गई और इस तरह तरीके से डायग्नोसिस बेहतर हुई। इसी तरह कंप्यूटर साइंसेस की मदद से अगर आप सोशल साइंसेस में जाएं, किसी ज़माने में इट वाज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू मेजर द रिलेशनशिप ऑफ क्वालिटेटिव वेरिएबल्स, कोई सोच ही नहीं सकता था, बल्कि जितने स्कॉलर्स से जितने एक्सपर्ट्स से अगर कहीं क्वांटिफिकेशन ऑफ द आइडिया की बात होती थी तो लिटरली फाइटिंग शुरू हो जाती थी, हीटेड डिबेट होती थी। 60s और 70s का दौर इससे भरा हुआ है, लेकिन कंप्यूटर साइंस ने विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर साइंस और इसकी जो डे बाय डे एक नई लर्निंग टेक्निक्स इसकी मदद से सामने आ रही हैं, तो इन बाइनरी नंबर्स ने जो कि 0-1 की शक्ल में बाइनरी ऑपरेशंस ने एक बहुत बड़ा सोशल साइंटिस्ट का भी मसला हल किया है। लेकिन इस सॉफ्टवेयर में मोगल में ये एक कैपेबिलिटी मौजूद है, या इस तरह के और आप फर्दर सॉफ्टवेयर डेवलप करके उसके अंदर क्वांटिफिकेशन टेक्निक्स को आप एडेंस में किसी तरह लेके आ जाएं, तो ये इट विल बी ए वंडरफुल थिंग जो आप कर सकते हैं, जो कि अभी तक नहीं है। अभी तक अलग-अलग अलग-अलग सॉफ्टवेयर जिस तरह मैंने ई व्यूज़ आपको इंट्रोड्यूस करवाया था, इसके लेटेस्ट वर्जन्स में जो लर्निंग टेक्निक्स हैं क्वांटिफिकेशन ऑफ द क्वालिटेटिव वेरिएबल्स और मॉडल बिल्डिंग और एनालिसिस और फिर उसके साथ एसोसिएटेड रिपोर्ट राइटिंग, जिसके लिए हमें अलहदा से किसी और सॉफ्टवेयर में जाना पड़ता है, आप एक लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के तहत इसी तरह के एक सॉफ्टवेयर को डिवेल्प करके जिसमें ना सिर्फ ये कि क्वांटिटेटिव एनालिसिस, डाटा एनालिसिस, रिपोर्ट राइटिंग और ये सारी चीज़ें लिंक करके आप डायरेक्ट किस तरह से एक फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं या डेवलप कर सकते हैं, जिससे स्टूडेंट जो कि टेक्निकल एनालिसिस करके और उसकी सारे स्टेप्स और सारे मेजर्स जो हैं वो डायरेक्टली ऑब्जर्वेबल हों अपने टीचर के लिए जब वो अपनी असाइनमेंट सबमिट करता है एक कम्प्रिहेंसिव फॉर्म में, या जिस तरह फाइनल ईयर प्रोजेक्ट हम करते हैं उसके अंदर एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और टेक्निक्स और एनालिटिकल टूल्स और उसका पूरी प्रोग्रामिंग और सारी चीज़ें जो होती हैं वो एक लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के तहत किस तरीके से आप अपने सुपरवाइज़र को या अपने एक्सपर्ट को खुद उनके सामने पेश हुए बगैर किस तरह से हाउ यू कैन मेक हिम अंडरस्टैंड कि आपने क्या क्या स्टेप्स की और किस किस से तरीके से ये पाथ जो है फॉलो हो रहा है, प्रैक्टिकल उसकी ओरिएंटेशन किस तरीके से बिल्ट इन हो सकती है। तो स्टूडेंट्स, ये पिछले लेक्चर के इंट्रोडक्टरी पर्सपेक्टिव में कुछ फूड फॉर थॉट मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इस पर ज़रूर सोचिएगा और इस पर काम करें।
जो आज के हमारे टॉपिक्स ऑफ डिस्कशन है, ये तो रिव्यू था, आज के जो टॉपिक्स ऑफ डिस्कशन हमारे हैं उनमें हम कंटिन्यू करेंगे अपने पिछले टॉपिक को, हाउ टू क्रिएट न्यू कोर्स, हाउ टू गेट स्टार्ट, फिर उसके बाद एडिटिंग ऑफ द वर्क किस तरह से होता है, एडिंग न्यू ब्लॉग्स, अगर कोई नए ब्लॉग्स हम उसमें ऐड करना चाह रहे हैं अपने लर्निंग मटेरियल में, उसको रिमूव करना चाह रहे हैं उसकी क्या फैसिलिटी है, और फिर इस कोर्स की टोटल मैनेजमेंट किस तरीके से होगी, और फर्दर रिसोर्सेज इसमें ऐड किस तरह किए जा सकते हैं, एडिट किए किस तरह किया जा सकता है, और रिसोर्सेज फर्दर रिसोर्सेज एडिशन ऑफ द फर्दर रिसोर्सेज के अलावा क्या नई एक्टिविटीज़ जो है वो इसमें ऐड की जा सकती हैं, या एग्जिस्टिंग एक्टिविटीज़ को एडिट किया जा सकता है, यानी उसमें ड्रॉप किया जा सकता है और फर्दर एडिशन किया जा सकता है या मॉडिफाई किया जा सकता है। इसमें यकीनन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की जो वर्ड की जो फैसिलिटी, अगर आप इफ़ यू आर गुड इन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड, तो वो इसके साथ एसोसिएटेड एक बेहतरीन फंक्शन है जो कि आपको हेल्प करता है मॉडल को अंडरस्टैंड करने में। यहाँ एक बात मैं एक और ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप समझते हैं कि आजकल के दौर में किसी सॉफ्टवेयर की एक ख़ास फैसिलिटी को आप डेवलप कर लें इंडिपेंडेंट ऑफ द अदर फैसिलिटीज़, तो ये उसको अंडरमाइन करने वाली बात होगी, उसको डिग्रेड करने वाली बात होगी, इसलिए कि आजकल का दौर जो है ये ना सिर्फ ये कि एमर्जेंस ऑफ न्यू आइडियाज़ है बल्कि कन्वर्जेंस ऑफ आइडियाज़ भी है। कन्वर्जेंस ऑफ आइडियाज़ इस तरह से है कि डिफरेंट पैटर्न पे जितने सॉफ्टवेयर डेवलप हुए हैं उनकी कन्वर्जेंस, उनको एक साथ एडेंस में ला के उनकी फैसिलिटीज़ को अकॉर्डिंग टू द नीड डिफरेंट स्टेप्स के ऊपर जब हम यूटिलाइज करने की ज़रूरत पेश आए तो वो हमारे एडेंस में मौजूद हों। हम मिसाल के तौर पे अगर हम मॉडल में काम कर रहे हैं तो यकीनन टाइपिंग फैसिलिटीज़ और ये सारी चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की यहाँ पे हमें बहुत ज़रूरत पड़ती है और वो उसके अंदर लिंक होना। इसी तरह कभी डेटा एनालिसिस की हमें ज़रूरत पड़ जाती है तो एक्सेल या ई व्यूज़ जो है उसके एडेंस में होना ज़रूरी है, या कोई और अप्रोप्रिएट सॉफ्टवेयर। तो बहरहाल आगे बढ़ते हैं। ये स्क्रीनशॉट है जो कल मैंने आपके साथ शेयर किया था, इसको हम क्विकली देख लेते हैं। ये जो एडिट के आइकॉन्स हैं, आगे इनकी डिटेल हम डिस्कस करेंगे। सिलेक्ट एक नॉर्मल, जिस तरह हम सॉफ्टवेयर में आपने अक्सर देखा होगा, इस स्क्रीनशॉट में दो तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं। नंबर वन, कोर्स कैटेगरी की सिलेक्शन, के जो कोर्स हम पढ़ा रहे हैं वो हमारी किन कैटेगरीज़ में आता है। ये कैटेगरीज जो हैं मैंने बताया कि स्पेशलाइजेशन के पर्सपेक्टिव में भी हो सकती हैं, या बाज़ औक़ात क्लस्टरिंग जो है हम कंपलसरी और इलेक्टिव कोर्सेज के हिसाब से भी करते हैं, या कोई और कैटेगराइजेशन जो भी हो सकती है अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट एंड अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द यूनिवर्सिटी, जो कि यूनिवर्सिटीज़ जो हैं ये रिक्वायरमेंट सेट करती हैं अपनी नेशनल गोल्स के पर्सपेक्टिव में, या विजन एंड मिशन ऑफ द यूनिवर्सिटी को सामने रख के। तो यहाँ जब भी आप कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलप करें, कैटेगरीज जो हैं वो पर्पसफुल होनी चाहिए, ऐसे बेहंगम तरीके से कैटेगराइज हम नहीं कर सकते। उसमें कोर्स कोडिंग स्कीम भी जो इसके अंदर डाली जाती हैं, कोर्स कोडिंग स्कीम भी एक यूनिवर्सलाइज तरीके से एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स को सामने रख के डाली जाती हैं। यहाँ एक मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगा कि जब हम कोर्स कैटेगरीज को डेवलप करते हैं तो कोर्स कैटेगरीज की डेवलपमेंट में अगर फ़र्ज़ करें कि किसी एक एरिया के पांच कोर्सेज हैं,
उन पांच कोर्सेज की जो कोडिंग है अगर हम कर रहे हैं 401, 402, 403, 404, 405, तो ये 405 के बाद ये कहानी एंड नहीं हो जाएगी। इसके जो इनिशियल लेटर्स हैं CS के नाम से या CSC के नाम से या कोई भी जो एक्सटेंशन हो, इसको यहाँ क्लोज नहीं किया जाता, बल्कि इसके अंदर तकरीबन कोई 10-15 जो कोड्स हैं वो वेकेंट छोड़े जाते हैं, ताकि ये जो एवरीडे जो डेवलपमेंट हो रही हैं CS के कोर्सेज में, नए नए कोर्सेज आ रहे हैं, उनको इसके अंदर एडजस्ट किया जा सके। तो इसलिए यहाँ पे हम इसको टेंटेटिवली इस कोर्स स्कीम के अंदर हम वो कोड भी शामिल कर सकते हैं जिस पे टीचर को या एडमिनिस्ट्रेटर को ये एक फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो फ्यूचर में भी अगर कोई कोर्सेज डेवलप होते हैं तो वो बड़ी आसानी से टीचर को एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि वो अपने नए कोर्स का नाम जो है, जिसका कोई स्पेसिफिक कोड उसको अलाट हुआ है, वो वहाँ बड़ी आसानी से ऐड कर सके। जिस तरह अगर हम HEC की वेबसाइट पे जाते हैं तो उनका जो सिस्टम है, लर्निंग सिस्टम है, उसके अंदर जो उन्होंने डिसिप्लिन ऑर्गेनाइज किए हुए हैं, उसमें कुछ डिसिप्लिन जब हम टाइप करते हैं तो वो उनके ग्रुप में, कैटेगरीज में एग्जिस्ट नहीं करते। तो वहाँ एक ऑप्शन उन्होंने रखा हुआ है कि अगर कोई आपका डिसिप्लिन ऐसा है जो इनमें से किसी कैटेगरी में फॉल नहीं करता, तो आप उसको लिख दें, टाइप कर दें बिल्कुल एक्यूरेट स्पेलिंग के साथ, तो वो फिर आपको कुछ आवर्स अलॉट करता है सिस्टम। उतने आवर्स के बाद ऑटोमेटिकली वो उन कैटेगरीज में ऐड कर दिया जाता है। तो यहाँ क्योंकि आपने एडमिनिस्ट्रेटर भी काम करना है, आपने डेवलपर के तौर पर भी काम करना है, तो ये एक लर्निंग सिस्टम के अंदर एक बड़ी अहम इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जिससे कि आप अपने सिस्टम के अंदर ये फ्लेक्सिबिलिटी ज़रूर छोड़ें, ज़रूर रखें, ताकि जो फ्यूचर में आने वाले कोर्सेज हैं अपने डिसिप्लिन के हिसाब से, उनकी उनको ऐड करने की गुंजाइश मौजूद रहे। उसके बाद जो है ये जैसे दिया हुआ है एडिट दिस कैटेगरी, तो यहाँ पे कैटेगरी की एडिटिंग की जा सकती है, ऐड सब कैटेगरी, कोई फर्दर कैटेगरी हमने दी हुई हैं, मिसाल के तौर पे कंपलसरी कोर्सेज, कंपलसरी कोर्सेज में फिर डिफरेंट जो डिसिप्लिन है वो हो सकते हैं कि क्या क्या इसमें प्रोग्रामिंग के कोर्सेज हैं, क्या मैथमेटिकल साइड के कोर्सेज हैं, क्या एडवांस टेक्निक्स, एडवांस प्रोग्रामिंग के कोर्सेज हैं, उन कंपलसरी में वो सब फर्दर सब कैटेगरी में आ जाता है। इसी तरह ये नीचे जो है वो मूव सिलेक्टेड कोर्सेज टू, हम जितने भी वो सिलेक्टेड कोर्सेज हैं उनको अपने वो उसमें उनको मूव कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू आवर चॉइस। वी कैन आल्सो ऐड अ न्यू कोर्स, वी कैन सर्च कोर्स, अगर वो कोर्स एग्जिस्ट नहीं करता तो वो एडिशन की फैसिलिटी जो है वो के साथ उसमें हम नया कोर्स है वो ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद अगर हम सेव चेंजेस का बटन प्रेस नहीं करते तो फिर इसका मतलब है हमने अपना काम जो है उसको वो छोड़ दिया। तो ऑन द नेक्स्ट स्ट्रीम, नेक्स्ट स्क्रीन चूज योर स्टूडेंट टीचर्स टू असाइन टू द कोर्स, you can skip this step and do it later on when this information is available about the students. क्योंकि आम तौर पे टीचर को जो कोर्स अलाट होता है वो रजिस्ट्रेशन से पहले अलाट होता है, और स्टूडेंट्स जो हैं वो बाद में बाज़ अवकात टीचर को और कोर्स को की कंपेटिबिलिटी को देख के कोर्स रजिस्टर करवाते हैं। तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में टीचर के नाम को हाइड किया जाता है और कोर्स ऑफरिंग जो है वो शो कर दी जाती है। तो बहरहाल ये डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में डिफरेंट मॉडल्स जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स नाउ हाउ टू गेट स्टार्ट,
ए कोर्स होम पेज लुक्स लाइक द फॉलोइंग स्क्रीनशॉट, जो आगे दिखाया गया है. डाउन द लेफ्ट एंड द राइट साइड्स आर द ब्लॉक्स विच कैन बी एडिड, विच कैन बी रिमूव्ड, जो कि अगर ऐड कर लिया है दोबारा भी उसको रिमूव किया जा सकता है. और जो मिडल एरिया है ये इसको हम वर्क एरिया कहते हैं. ये वो स्क्रीनशॉट है जिसका जिक्र किया गया है. ये इसके लेफ्ट और राइट पे ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो अवेलेबल है. अगर आप इसको देखें, ये मेरे लेफ्ट पे ये नेविगेशन का ऊपर बटन है और यहाँ पे सर्च फोरम्स. और इसमें नेविगेशन के बटन में ये होम, माय होम एंड साइट पेजेस, माय प्रोफाइल एंड माय कोर्सेज, कोर्सेज में फिर मिसलिनियस कोर्सेज या स्पेसिफिकली यहाँ कुछ और भी लिखा जा सकता है. मल्टीपल कोर्सेज, कंपलसरी कोर्सेज या कोर्सेज ऑफ स्पेशलाइजेशन या इस तरह की कैटेगरीज भी बनाई जा सकती हैं. तो ये एक कंप्यूटर का कोर्स का एक यहाँ पे एक वैसे ही एक फर्जी नाम जो है वो लिखा गया, एनोनिमस एक एक टेम्परेरी तौर पर एक COMP13013 ये वैसे ही फर्जी नाम लिखा गया है. और फिर इसके पार्टिसिपेंट्स, इसकी रिपोर्ट्स और इसके ये जनरल जो है न्यूज़ फोरम, और फिर उसके बाद जो है ये टॉपिक वाइज जो है इसको इस तरीके से ऑर्गेनाइज किया जाता है. और नीचे जो सेटिंग्स में कोर्स एडमिनिस्ट्रेशन, टर्निंग एडिटिंग बटन ऑन एंड टर्निंग एडिटिंग बटन ऑफ, फिर एडिट सेटिंग्स में उसमें यूजर्स और डिफरेंट फिल्टर्स और ग्रेड्स और बैकअप और रिस्टोर और इंपोर्ट एंड पब्लिश, ये डिफरेंट ऑप्शन मौजूद हैं जिनको हम यहाँ पे हम उसको ड्रैग करके उनके फंक्शंस जो हैं वो टॉपिक वाइज जो है हम यहाँ पे लिख सकते हैं. यहाँ पे ये एड अ न्यू टॉपिक इफ देयर इज नो न्यूज हैज बीन पोस्टेड, तो जब हम एड अ न्यू टॉपिक तो हम यहाँ पे जो कुछ भी यहाँ पे ऑलरेडी कोई डॉक्यूमेंट वेब पे मौजूद है, वेब पेज उसका डेवलप किया गया है उस पे मौजूद है या किसी और डॉक्यूमेंट में किसी और डायरेक्टरी में मौजूद है तो उसको यहाँ पे हम ला सकते हैं. इसके अलावा ये अपकमिंग इवेंट्स में कि कब कौन सी असाइनमेंट ड्यू है, टेस्ट कौन सा होगा, क्विज क्या होगा, उसकी डेट और उसका जो है वो स्ट्रक्चर और इवन उसके उससे रिलेटेड मज़ीद इंफॉर्मेशन के किन किन टॉपिक्स में से ये क्विज होगा और कितने टाइम का होगा, तो इवन वेन्यू कैन आल्सो बी मेंशन्ड. तो और इसी तरह ये नीचे कैलेंडर जो है वो कैलेंडर की मदद से हम डेट और टाइम जो है वो उसको भी हम चूज कर सकते हैं. फिर सबसे नीचे ये राइट पे जो रीसेंट एक्टिविटीज हैं, एक्टिविटीज फॉर एग्जांपल कब से कब तक कौन सी एक्टिविटी है, यानी अगर 18 वीक्स का सेमेस्टर है इंक्लूडिंग फाइनल एग्जाम तो 16 वीक्स की जो एक्टिविटी है वो यहाँ पे रिकॉर्ड होनी ज़रूरी है कि पहले दो वीक्स में क्या है, मिड कब होगा, पहली असाइनमेंट कब होगी, दूसरी असाइनमेंट कब होगी, यूनिवर्सिटी में कौन सी डेट्स में कोई और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी होने जा रही है जिसकी वजह से क्लास नहीं होगी, टीचर जो है कौन कौन सी डेट्स को ट्यूटोरियल रखना चाह रहा है और ट्यूटोरियल में जो टीचिंग असिस्टेंट है वो उनके उनसे रिलेटेड कोई एक्टिविटी जो है वो भी यहाँ पे डाली जा सकती हैं. तो स्टूडेंट तो इस पेज की मदद से ये हम सारी एक्टिविटीज़ जो हैं अपनी रिलेटेड टू द कोर्स एंड लर्निंग हम ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और उसको एक सिस्टम का नाम दे सकते हैं. तो यू कैन स्टार्ट वर्क ऑन इट बाय टर्निंग ऑन द एडिटिंग बटन
and either with the button top right or the link in the course administration block, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाया गया है. ये turning the edit button on हम यहाँ से आप कर सकते हैं. और इसके बाद जो है या तो ये आप यहाँ से हम advanced search topic wise या जिस तरह भी initial letter wise जो भी है हम ये भी यहाँ से भी हम कर सकते हैं. और अगर इसके बाद हम settings में जाके ये course administration जिसमें हम editing और editing setting, users और filters और grades और backup और store, इनकी सारी detail जो है ये आगे मैंने दी हुई है. ये आप यहाँ पे as admin user जो है ये login किया गया है. इसका ये स्क्रीनशॉट है. ये यहाँ पे पीपल, ये पार्टिसिपेंट्स, ये आइकॉन है सारे डिफरेंट. ये पीपल का आइकॉन है, पार्टिसिपेंट्स, एक्टिविटीज यहाँ पे ये दिखाई गई हैं, असाइनमेंट्स, ये असाइनमेंट्स का आइकॉन है, ये चैट्स का है, ये चॉइसेस, व्हाट आर द चॉइसेस, डेटाबेसेस कौन कौन से अवेलेबल हैं, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स और यूनिवर्सिटी की फैकल्टी जिनको एक्सेस कर सकती है, क्या फोरा अवेलेबल है, किन किन फोरा किन किन पर्पस के लिए. ये इसी तरह डिफरेंट ग्लॉसरीज, ग्लॉसरीज में यानी लिस्ट ऑफ द पब्लिकेशंस हो सकता है, लिस्ट ऑफ द बुक्स हो सकती हैं वगैरह वो. और इसी तरह ग्लॉसरीज में बाद औकात हम जो टर्म्स होती हैं जो कोर्स से रिलेटेड होती हैं उनकी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन भी हम रख सकते हैं. इसके अलावा लेसन्स की तरतीब और क्विज़ेस क्या हैं और उनसे रिलेटेड कोई और कोई सोर्सेज जो हैं कोर्स से रिलेटेड वो यहाँ पे ये इनकी मदद से एक्सेसिबल है. ये सर्च फोरम है, ये एडमिनिस्ट्रेशन. इसी तरह ये जो टॉपिक आउटलाइन जो है वो यहाँ पे इनकी डिटेल आगे हम डिस्कस करेंगे. ये मेरे राइट हैंड पे ये कोर्स कैटेगरीज हैं, कोर्स वन, कोर्स टू, थ्री, फोर और इस तरह तमाम कोर्सेज को अगर हम देखना चाहें तो उनके वो कैटेगरी वाइज जो है उनको तरतीब दिया जा सकता है. लेटेस्ट न्यूज़ इफ एनी, मसलन टीचर को छुट्टी की ज़रूरत पेश आ गई, यूनिवर्सिटी में कोई एक्टिविटी ऐसी आ गई अनएक्सपेक्टेडली या कैलेंडर के मुताबिक, तो वो स्टूडेंट को अगरचे उसका कैलेंडर पता होता है लेकिन स्टूडेंट को याद दहानी के लिए ये अपडेट जो है वो यहाँ पे होना इंतहाई ज़रूरी है. अच्छा, ये जो इनके साथ आइकॉन बने हुए हैं इसका मतलब ये है कि आप ड्रैग और ड्रॉप कर सकते हैं, इसको रिमूव भी कर सकते हैं, यहाँ से ड्रैग करके, यहाँ से ड्रैग करके इधर ला सकते हैं, यहाँ से ड्रैग करके इसको आप रिमूव भी एक्टिविटी कर सकते हैं. तो एडिटिंग एलिमेंट्स ऑफ द कोर्स क्या हो सकते हैं. विद द एडिटिंग टर्न्ड ऑन ईच आइटम ऑन योर कोर्स होम पेज एंड ईच सेक्शन या ब्लॉक जो है विल हैव सर्टेन आइकॉन्स नेक्स्ट टू इट विच ऑल परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस सच एज एडिटिंग, मूविंग, रिमूविंग, कॉपिंग, डिलीटिंग एंड हाइडिंग. ये सारी चीज़ें जो हैं वो उसके अंदर आ सकती हैं. तो स्टूडेंट्स, ये इन आइकॉन्स की यहाँ पे डिटेल जो है वो बताई गई है कि कौन सा आइकॉन किस पर्पस के लिए है. ये पहला जो आइकॉन यहाँ पे दिखाया गया है इसमें जो राइटिंग का स्टाइल दिखाया गया है, इट अलाउज यू टू चेंज द वर्डिंग या सेटिंग ऑफ द आइटम. मसलन कोई चीज़ टीचर ने लिखी या इंस्ट्रक्टर ने लिखी है, अब उसमें वो एडिटिंग करना चाहता है, कुछ वर्ड्स ऐड करना चाहता है, कुछ रिमूव करना चाहता है, तो वो उस वर्डिंग को चेंज कर सकता है. ये यहाँ पे एक आई बनी हुई है, आँख की शक्ल बनी हुई है. ये हाइड और शो का एक आइकॉन है
जिसमें कोई इन्फॉर्मेशन अगर स्टूडेंट से हाइड करनी है तो इसको क्लिक से इसकी मदद से हम कर सकते हैं, या शो करनी है तो इसकी मदद से हम कर सकते हैं। इसके अलावा ये लेफ्ट और राइट एरोस हैं जो आमतौर पे यूज़ होते हैं कोर्स जो कंटेंट्स हैं या कोर्स के एलिमेंट्स हैं उनको इंडेंट करने के लिए, जिस तरह आमतौर पे हम ये कीबोर्ड पे जो हमारा टैब का बटन है ये उस तरह के फंक्शंस को ये परफॉर्म करता है। इसी तरह ये डाउन एंड अप एरो आइकॉन्स हैं जो कि ब्लॉक्स को मूव करने के लिए, अप एंड डाउन मूव करने के लिए यूज होते हैं। इसी तरह ये दो टिक के एरोज हैं जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये दे कैन मूव आइकॉन, ये इसको कहते हैं मूव आइकॉन। ये इसकी मदद से हम एक आइटम को किसी और टॉपिक में या किसी और ब्लॉक में हम मूव कर सकते हैं। इसी तरह ये जो है ये जिसको हम कहते हैं क्रॉस एयर्स, सबका ये क्रॉस एयर जो है इसको ये एक यूनिवर्सल आइकॉन है जिसके जैसे ही आप इसके ऊपर कर्सर लेके जाते हैं तो ये आइकॉन शो भी होता है मुख्तलिफ, खास तौर पे जब आप पीडीएफ फाइल में हों या वर्ड की फाइल में काम कर रहे हों, पिक्चर के ऊपर आप लेके जाते हैं या टेबल सिलेक्टेड और टेबल के ऊपर लेके जाते हैं तो ये आमतौर पे वहाँ पे शो होता है। तो इसकी मदद से इसको हम प्रेस करके यानी लेफ्ट प्रेस करके इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, यानी एक जगह से ड्रैग करके दूसरी जगह हम लेके जा सकते हैं। ये भी एक यूनिवर्सल सिंबल है। तो मॉडल में मोस्टली जो सिंबल्स हैं वो बिल्कुल इसी तरह जिस तरह माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड में या सिमिलर सॉफ्टवेयर में यूज हुए हैं उसी तरह के हैं। तो ये सिंपल क्रॉस है जिसका मतलब ये जो एक्स है जिसका पर्पस जो है वो डिलीट है या कट है। ये आमतौर पे वर्ड में ये कट का एलिमेंट होता है, यानी अगर हम कोई पैराग्राफ कट और दूसरी जगह पेस्ट करना चाह रहे हैं तो ये उसके लिए हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ये डिलीट आइकॉन परमानेंटली रिमूव आइटम्स और ब्लॉक्स फ्रॉम योर कोर्स, ये यहाँ पे इसका मतलब ये है कि ये हमेशा के लिए किसी ब्लॉक को या किसी भी कोर्स के मटेरियल को अगर हम परमानेंटली रिमूव करना चाहते हैं तो ये इसको क्लिक करके हम कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो आइकॉन है ये ग्रुप आइकॉन अलाउज यू टू चेंज बिटवीन नो ग्रुप्स और सेपरेट और विजिबल ग्रुप्स। ये बड़ा मीनिंगफुल है, कोई इसमें भी कोई ऐसा इशू नहीं है, यानी एक जैसे हम स्टूडेंट्स के ग्रुप बना लेते हैं तो असाइनमेंट वाइज या उनकी इंटरेस्ट की वजह से या फ्रेंड्स की वजह या उनकी फ्रेंडशिप या उनकी स्टूडेंट्स की आपस की अंडरस्टैंडिंग या टीचर की ख्वाहिश है कि हर ग्रुप में अगर एवरेज स्टूडेंट्स हैं तो कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट्स भी हों और कुछ बिलो एवरेज भी हों तो उसके मुताबिक ये जो है इसको हम ग्रुप कर सकते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसके मदद से हम कर सकते हैं। इसके अलावा ये दिखाया गया है इसको रोल्स आइकॉन कहते हैं हम। रोल्स आइकॉन अलाउज यू टू असाइन रोल्स लोकली इन द आइटम। अगर ग्रुप के अंदर कोई डिफरेंट एक ही असाइनमेंट के अंदर सब असाइनमेंट्स हैं कि ग्रुप के अंदर हर बंदे ने क्या करना है या उस ग्रुप ने एज अ होल क्या करना है तो ये टास्क असाइनमेंट जो है ये हो सकता है। इसी तरह ये जो है बल्ब का जो आइकॉन दिखाया गया है ये आमतौर पर हाईलाइट आइकॉन इसको कहते हैं, अगर किसी सेक्शन को हाईलाइट हमने करना हो तो वो इसकी मदद से कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये इसके जनरल जो यूज़ में आइकॉन है ये उनका यहाँ पे डिटेल बताई गई है। इसके बाद एडिंग ब्लॉक्स टू योर कोर्स, हम किस तरीके से डिफरेंट ब्लॉक्स जो हैं अपने कोर्स में ऐड कर सकते हैं।
Blocks appear to the right and left of the central work area. Central में जैसे मैंने पहले ही बताया कि work area है, उसके left और right पे जो हमारे जो हैं वो different blocks जो हैं वो appear हो रहे हैं. तो इनको हम activity wise, resource wise जो है हम इसमें हम add कर सकते हैं. There are many standard blocks which allow you, for example, to display a calendar, share a quiz, quiz results, इसी तरह feedback हैं, कोई add personalized content, कोई add करना है, show who is online, allow comments on your course, ये सारी चीजें जो हैं, ये यहाँ से हम block जो हैं, जो बड़े meaningful block हैं, जिस तरह मैंने इनके icon आपको show किए हैं. तो वो हमारे वर्क एरिया में इनको ऐड किया जा सकता है, इनको रिमूव किया जा सकता है, इनको अमेंडमेंट इनमें की जा सकती है, कैलेंडर वाइज एडजस्टमेंट की जा सकती है. ए टीचर कैन ऐड न्यू ब्लॉक व्हेन द एडिटिंग इज टर्न्ड ऑन बाय क्लिकिंग द ऐड ब्लॉक ड्रॉप डाउन मेन्यू एट द बॉटम राइट ऑफ द स्क्रीन. ये जैसे ये दिखाया गया है कि जब भी हमने ब्लॉक में मूव करना हो किसी चीज को, तो ये जो बार दिखाया गया है ये वो आइकॉन है जिनको हम ये सर्च फोरम की मदद से हम यहाँ पे करते हैं, और यहाँ पे हम इसको इसके लेफ्ट पे या राइट पे हम ड्रॉप, सेंटर में हम ड्रॉप नहीं कर सकते, लेफ्ट पे या राइट कॉर्नर के ऊपर हम इसमें ऐड. The blocks appear at the side of your course area. To move one, जिसको भी move करना वो आपके side पे वो show होंगे. Turn editing on, इसको on करने के बाद click and release, हम इसको click करके इसको यहाँ drag करके इसको छोड़ देते हैं. इसी तरह place holder zones with a dashed border, ये जो दिखाया गया है ये dash border इसको दिखाया गया है, ये इसको ये प्लेस होल्डर जो बताया गया है यहाँ पे इसको जोन्स विद डैश बॉर्डर अपीयर ऑन द स्क्रीन इंडिकेटिंग द पॉसिबल एरियाज वेयर योर ब्लॉक कैन अपीयर. यहाँ पे हमारे ब्लॉक जो हैं वो अपीयर होंगे, और जैसे मैंने पहले बताया कि इस प्लेस होल्डर वेयर यू वांट द ब्लॉक अपीयर, जहाँ भी हमने रखना हम रखना चाहें इनको आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन सेंटर में हम नहीं छोड़ सकते. ऑन द कोर्स एरिया होम पेजेस यू कैन मूव ब्लॉक्स फ्रॉम वन साइड टू द अदर बट नॉट इन टू द मिडल, ये जो मिडल में जो है हम इसको नहीं छोड़ सकते. तो स्टूडेंट्स इसमें हम ये उसको जो है स्क्रीन शॉट को थोड़ा बड़ा करके दिखाया गया, वो पर्टिकुलर एरिया जिसमें हम कोई भी ब्लॉक जो है वो शो कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, और उनको ड्रैग करके वापस भी हटाया जा सकता है, ड्रैग करके यहाँ ऐड भी किया जा सकता है. लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि सेंटर में अगर आप करेंगे तो वो नहीं होगा, वो ऑटोमेटिकली मूव हो जाएगा. ये मैनेजिंग योर कोर्स मूव ब्लॉग, उसके बाद फर्दर मैनेजमेंट के ऊपर पीछे एक जनरल बात हुई थी, यहाँ स्पेसिफिकली यहाँ स्पेसिफिक डिटेल इसकी मौजूद हैं. ये इसके लिए कपल ऑफ स्लाइड्स हैव बीन एडिट टू मैनेज द कोर्स. तो द कोर्स एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन जो है इसमें, ये कोर्स एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन है, ये आपने देखा है लिखा हुआ है. सेक्शन ऑफ द सेटिंग ब्लॉक अलाउस टीचर टू मैनेज डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ देयर कोर्स. ये वो एस्पेक्ट्स हैं जो इसमें स्लाइड में लिस्ट किए गए हैं, इन इनके मुताबिक ये हमारी कोर्स की रिक्वायरमेंट को जो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम अराइज होती है उसके मुताबिक इसमें ये आइकॉन है, और इसमें हम ये सारा कुछ मैनेज कर सकते हैं. वसर पहला है एडिट. एडिट सेटिंग में दिस टेक्स यू टू द कोर्स सेटिंग पेज. जब आप इसको क्लिक करते हैं तो ये आपको सेटिंग पेज पे ले जाएगा, वहाँ पे आप कोर्स को रीनेम कर सकते हैं, आप अगर ठीक है तो फिर उसको हम स्किप कर सकते हैं, इसी तरह हम उसकी फॉर्मेटिंग को हम चेंज कर सकते हैं, हम वहाँ पे वीकली टॉपिक को चेंज कर सकते हैं, वहाँ पे जो सेक्शन के नंबर हैं
उनमें कोई अल्टरेशन करनी है, उसमें कोई एडिटिंग करनी है, कोई चेंज करनी है वगैरह, वो सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे एडिट सेटिंग में हम कर सकते हैं। और अगर ऑलरेडी हमने किसी और सॉफ्टवेयर में कुछ चीज़ें ऐसी की हुई हैं, पहले से हम पढ़ाते रहते हैं, पहले से कोई ट्रेनिंग कंडक्ट की जा रही हैं, तो वहाँ से भी उसको यहाँ से ड्रैग करके या कॉपी पेस्ट हम यहाँ पे कर सकते हैं और फिर इसके अंदर उसकी एडिटिंग प्रॉपरली हम कर सकते हैं। और एडिटिंग के जो फंक्शंस हैं वो जनरली जिस तरह माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो फंक्शंस हैं या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के जनरल फंक्शंस होते हैं, बिल्कुल उसी तरह हम उसमें वो कर सकते हैं। उसके बाद यूज़र्स जो है, यूज़र्स में हम न्यू यूज़र्स जो हैं वो ऐड कर सकते हैं, उनको एनरोल कर सकते हैं फिल्टर्स की मदद से, और यहाँ पे हम उनको डिलीट भी कर सकते हैं, नए यूज़र्स ऐड भी कर सकते हैं और यूज़र्स को रिमूव भी किया जा सकता है। फिल्टर्स में फ़िल्टर कैन एनेबल और डिसेबल एनी अलाउड फिल्टर्स फॉर योर कोर्स, कोई ख़ास उसके कंटेंट्स को हम फिल्टर करना चाह रहे हैं, बहुत ज़्यादा हैं, उनमें से चंद एक को हम इम्पोर्टेंस देना चाह रहे हैं, बाकी को नहीं देना चाह रहे हैं, तो वो कंटेंट्स जो हैं बड़ी आसानी से फ़िल्टर किए जा सकते हैं। ग्रेड, जनरली ग्रेड जिसका सबसे बड़ा कंसर्न स्टूडेंट्स को होता है, इसमें अलाउज़ यू टू व्यू एड और एडिट योर स्टूडेंट्स ग्रेड, टीचर जो है वो स्टूडेंट्स के ग्रेड को यहाँ पे ऐड कर सकता है, रिमूव कर सकता है, चेंज कर सकता है, एडिट कर सकता है। फिर उसके बाद बैकअप की भी यहाँ फैसिलिटी मौजूद है, बैकअप या रिस्टोर दीज लिंक्स अलाउज यू टू मेक कॉपीज ऑफ योर कोर्स और ब्रिंग इन कोर्सेज बैक्ड अप एल्सवेयर, कहीं भी हम किसी जगह को हम ब्राउज करके लिंक करके फोल्डर की शक्ल में, ड्राइव की शक्ल में कहीं भी हम इसका बैकअप जो है वो रख सकते हैं। इसके अलावा इसमें इम्पोर्ट फैसिलिटी भी है, इम्पोर्ट कैन इम्पोर्ट एक्टिविटीज़ इनटू योर कोर्स, हेयर कोई कोर्स से रिलेटेड एक्टिविटीज़ जो हैं हम यहाँ पे कहीं और से इम्पोर्ट कर सकते हैं। ये सारा ये इसमें ये फैसिलिटी जो है ये यहाँ पे मौजूद है, ये यहाँ पे शो की गई है। इसके अलावा पब्लिश में मल्टीपल ऑप्शन हो सकते हैं, आप इसको पब्लिश में तो आप अपने जनरल पब्लिक को आप शो करना चाह रहे हैं तो इसको, यानी कम्युनिटी हब पे हम इसको पब्लिश कर सकते हैं। इसी तरह इसके साथ अगर आप बल्ज प्रिंटर अगर आप ऐड कर दें तो आप पीडीएफ की शक्ल में इसको प्रिंट करके एक अलहदा से फाइल की शक्ल में आप रख सकते हैं, जिसको बाद में आप इम्पोर्ट एक्सपोर्ट और नॉर्मल फाइल के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक नया एक सॉफ्टवेयर भी इसके अंदर आप इसके साथ लिंक में आप जोड़ सकते हैं जहाँ पे ये पब्लिश किया जा सकता है। लेकिन जनरली पब्लिश का जो पर्पज़ वो कम्युनिटी हब कोई बनाया जाता है, जिसमें ज़ाहिर है कि कोर्स से रिलेटेड जो कम्युनिटी हब है वो आम स्टूडेंट्स हैं जिनको जिनके लिए ये पब्लिश किया जा सकता है, प्रिंट किया जा सकता है। उसके बाद रीसेटिंग है, रीसेट जो है आपने जो काम किया हुआ है अगर आप समझते हैं कि कहीं गलती हो गई तो आप पूरे सिस्टम उसको रीसेट कर सकते हैं, प्रेसिंग द रीसेट विल क्लियर एवरीथिंग एंड द सिस्टम विल बी रेडी फॉर द एंट्री ऑफ द न्यू इंफॉर्मेशन। तो पुरानी इंफॉर्मेशन ओल्डर जो है वो बिल्कुल रिफ्रेश हो जाएगी और उसके बाद जो है आप एक फ्रेश इंफॉर्मेशन, नई इंफॉर्मेशन इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स इसमें हमने क्या सीखा, हमने इस पे ये सीखा कि कोर्स एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या चीज़ें की जा सकती हैं, कोर्स एडमिनिस्ट्रेशन में एडिटिंग को ऑन करने के बाद हम उसकी सेटिंग को एडिट कर सकते हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टेटमेंट्स हैं कंटेंट्स हैं उनको एडिट कर सकते हैं या कहीं से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट किया जा सकता है। इसी तरह यूज़र्स इंडिकेट किए जा सकते हैं, यूज़र्स आइडेंटिफाई किए जा सकते हैं, ऐड किए जा सकते हैं। अगर यूनिवर्सिटी की डोमेन में है तो यूनिवर्सिटी में यूज़र्स जो है वो आइडेंटिफाई किए जा सकते हैं, उनमें से फिर जनरल यूज़र्स हैं तो उनमें से फ़िल्टर किया जा सकता है
कि किसको कौन सी इंफॉर्मेशन जो है वो एक्सेसिबल होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। ग्रेड्स में यहाँ पे टीचर जो इंस्ट्रक्टर जो है वो आपके ग्रेड्स जो है वो लिख सकता है, ऐड कर सकता है, रिमूव कर सकता है, एडिट कर सकता है। बैकअप की फैसिलिटी, बैकअप की फैसिलिटी बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बाद अवकात सिस्टम क्रैश कर जाते हैं तो बैकअप तकरीबन ऑटो पे भी इसको बैकअप के तौर पर लगाया जा सकता है कि जो फंक्शन परफॉर्म हो रहे हैं आपके सिस्टम में थ्रू मॉडल, तो आप उनको बाद में बैकअप अगर है तो उसको हम रिस्टोर कर सकते हैं, रिट्रीव कर सकते हैं। इसके अलावा इंपोर्ट का मैंने बताया, पब्लिश जो है वो पब्लिक हब या कम्युनिटी हब के ऊपर किया जा सकता है, और इसके साथ अगर बुल्स प्रिंटर ऐड है तो आप पीडीएफ में भी एक फाइल जो है कंटिन्यूसली जनरेट कर सकते हैं, और रीसेट में आप ये बिल्कुल रिफ्रेश कर सकते हैं। रिफ्रेश का मतलब रिफ्रेश कर सकते हैं, रिफ्रेश नहीं बल्कि रिफ्रेश कर सकते हैं। रिफ्रेश मीन कि ऑल द थिंग्स विच हैव बीन डन प्रीवियसली विल बी रिमूव्ड, और उनकी जगह आपको एक फ्रेश विंडो जो है वो मिल जाएगी जिसमें आप सारे फंक्शन जो मैंने बताए हैं दोबारा से आप कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, इसके बाद बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसको हम कहते हैं क्वेश्चन बैंक। क्वेश्चन बैंक एक क्वेश्चन बैंक में हम जिसको मैंने बताया था क्वेश्चन बैंक की मदद से हम टेस्ट जनरेट कर सकते हैं, जिनको हम रैंडमली जनरेट कर सकते हैं। टेस्ट और क्वेश्चन बैंक अगर हमारे पास है, इसको रेगुलरली अपडेट भी किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर अगर एक टीचर जो है हर महीने अगर 10 क्वेश्चन इसमें ऐड कर जाए तो ये एक बहुत बड़ा तकरीबन 4 महीनों में ये 40 क्वेश्चन का एक ज़खीरा बन जाता है। तो अगर एक टीचर कंटिन्यूसली एक कोर्स पढ़ा रहा है तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बैंक बन जाता है। इसी तरह अगर सिमिलर कोर्स में बहुत सारे टीचर्स पढ़ा रहे हैं तो हर टीचर इसी तरह 10 क्वेश्चन हर महीने बनाता है, तो इसका मतलब है कि एक ह्यूज डाटा बैंक जो है वो क्वेश्चन बैंक या टेस्ट बैंक जो है डेवलप हो जाता है, जिससे हम जिसमें से फिर रैंडमनेस जो है वो ज़्यादा ऑथेंटिकेट हो जाती है और उससे रैंडमली टेस्ट के लिए क्वेश्चन जो है वो चूज़ किए जा सकते हैं। इसके बाद एडिंग रिसोर्सेज किस तरह से ऐड किए जा सकते हैं, ये इस उसका स्क्रीनशॉट लेके बड़ा करके आपको दिखाया गया है लेफ्ट हैंड साइड पे। तो एडिंग इंटरैक्टिव एक्सरसाइजेज यहाँ पे ऐड की जा सकती हैं फॉर द स्टूडेंट्स, और कुछ स्टैटिक रिसोर्सेज भी यहाँ पे उनको प्रोवाइड किए जा सकते हैं। इसके अलावा जो है जब भी कोई रिसोर्स हमने ऐड करना हो तो वे टर्न ऑन द एडिट बटन, तो एडिट बटन को जब तक टर्न ऑन नहीं करेंगे ये नहीं होगा। जितने मॉडर्न सॉफ्टवेयर आ रहे हैं उनमें आपको पता है कि ये एडिट बटन टर्न ऑन, जिस तरह मैंने आपको ईव्यूज़ में भी सिखाया था कि ईव्यूज़ में भी जब कोई डाटा आप इंसर्ट करते हैं तो एडिट बटन को हम पहले प्रेस करते हैं, अदरवाइज आप कोई एडिटिंग उसमें नहीं कर सकते, ना डाटा रिमूव कर सकते हैं, ना ऐड कर सकते हैं, ना पेस्ट कर सकते हैं, कॉपी के बाद पेस्ट करने की इजाज़त होती है, और ना वहाँ से आप जो है उसको किसी चीज़ को कॉपी करके लेके जा सकते हैं। तो हम अपने जो पर्टिकुलर सेक्शन है उसको चूज़ करते हैं अपने होम पेज पे, उसके बाद हम ऐड ए सोर्स को क्लिक करने के बाद इसमें तमाम उसकी रिक्वायर्ड एडिटिंग जो है वो कर सकते हैं। तो एडिट रिसोर्सेज में फाइल, फोल्डर, आईएमएस कंटेंट पैकेज, आईएमएस इसी तरह लेबल का पेज, यूआरएल वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं रिसोर्सेज में ये सारी फैसिलिटी मौजूद है। तो स्टार्टिंग फ्रॉम दिस फाइल, so if you want to upload your course documents in another format you can save them on Moodle and provide easy access for the students. So hum
अपनी पसंद के फॉर्मेटिंग के ऊपर कोर्स का जो भी डॉक्यूमेंट हो या उससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन, कोई मटेरियल हम स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना चाह रहे हैं, तो मूडल हमें ये इजी एक्सेस प्रोवाइड करता है कि हम स्टूडेंट्स के लिए ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा फोल्डर की जगह अगर फाइल बहुत ज़्यादा है तो फिर उनको फोल्डर में ऑर्गेनाइज करके भी इसको रखा जा सकता है। सो यू कैन डिस्प्ले द कंटेंट्स ऑफ द एंटायर फोल्डर इंस्टेड ऑफ क्रिएटिंग इंडिविजुअल फाइल्स। तो इंडिविजुअल फाइल्स चूँकि एक ज़्यादा जगह घेरती हैं तो उनको हम एक फोल्डर के अंदर भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। एंड फोल्डर, एक फोल्डर में आपको बताया कि सैकड़ों हज़ारों फाइल्स जो हैं वो आ सकती हैं। इसके अलावा IMS कंटेंट पैकेज, दिस कैन आल्सो बी एडेड टू द रिसोर्स। एंड IMS कंटेंट पैकेज अलाउज फॉर पैकेजेस क्रिएटेड अकॉर्डिंग टू द IMS कंटेंट पैकेजिंग स्पेसिफिकेशन टू बी डिस्प्लेड इन द कोर्स। जिस तरह से भी हम उस कंटेंट पैकेज को ऐड करना चाहें, स्टूडेंट को शो करना चाहें, उनके साथ शेयर करना चाहें, दिस कैन आल्सो बी डन। सो IMS इज द बॉडी विच एक्चुअली हेल्प्स डिफाइंस टेक्निकल स्टैंडर्ड्स फॉर वेरियस थिंग्स इंक्लूडिंग ई लर्निंग मटीरियल। जो भी स्टैंडर्ड, जो भी हमारा मैनेजमेंट सिस्टम है इंफॉर्मेशन से रिलेटेड, कोर्स से रिलेटेड, वो हम स्टूडेंट्स के साथ यहाँ से शेयर कर सकते हैं। लेबल, यस वी कैन लेबल, एनेबल अस द टेक्स्ट द इमेजेस विच कैन बी इंसर्टेड अमंग द एक्टिविटी लिंक्स ऑन द कोर्स। किसी किस्म का कोई हम कोई इमेज है, कोई आइकॉन है, कोई भी पिक्चर है, वो दैट कैन बी एडिड हेयर। ए पेज एनेबल अस ए वेब पेज टू बी डिस्प्लेड एंड एडिटेड विद इन द कोर्स। कोर्स के साथ ही उसको हम लिंक करके ऐड करके उस पेज में वहाँ पे। इसी तरह URL, दिस कैन आल्सो बी इजीली क्रिएटेड इन अ लिंक किसी और वेबसाइट के साथ। अगर हम मॉडल के कोर्स मॉडल में जो हमारे कोर्स कंटेंट है किसी और वेबसाइट के साथ अगर हम लिंक करना चाह रहे हैं तो दैट कैन आल्सो बी लिंक्ड। इसी तरह कुछ एक्टिविटीज़ हम ऐड कर सकते हैं। मॉडल प्रोवाइड्स अ ग्रेट नंबर ऑफ लर्निंग एक्टिविटीज़ फॉर द स्टूडेंट्स टू ऐड एन एक्टिविटी। टर्न ऑन योर एडिटिंग, चूज द सेक्शन इन योर कोर्स होम पेज वेयर यू वुड लाइक इट टू अपियर। तो यहाँ पे हम वो ड्रॉप डाउन एरो में जाके यहाँ पे एक्टिविटी ऐड कर सकते हैं। ये एक्टिविटीज़ जो है कई किस्म की हो सकती हैं, जिसमें असाइनमेंट्स हो सकती हैं, चैटिंग हो सकती है, चॉइस ऑफ द स्टूडेंट हो सकता है। अगर फर्ज करें अपने ग्रुप में से किसी को एज ए लीडर करना है, एज ए लीड स्टूडेंट करना है, वो भी किया जा सकता है उसको। इसी तरह डेटाबेस जो है, डेटाबेस भी इसमें कंट्रीब्यूट हो सकते हैं। फोरम जो है पार्टिसिपेंट की डिस्कशन के लिए फोरम भी इसमें जो है ये एक्टिविटीज़ जो है ये हो सकती हैं। एक्टिविटीज़ आर ऑफ डिफरेंट टाइप्स। मिसाल के तौर पर स्टूडेंट्स जो कमेंट दे रहे हैं, फॉर एग्जांपल टीचर ने कोई आर्टिकल पढ़ने के लिए दिया है, कोई रिसोर्स रखा था और उसके बाद एक्टिविटी में असाइन है कि आपने इसके ऊपर कमेंट्स देना है, स्पेसिफिकली किसी खास थीम के तहत, किसी खास टॉपिक के तहत, किसी खास कंसेप्ट के ऊपर डिस्कशन, या टीचर ने ये कहा है कि इससे रिलेटेड कोई और डेटाबेस आप ऐड कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं और उनके लिंक्स आप शेयर कर सकते हैं इसके अंदर, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो इस एक्टिविटीज़ में। इसके अलावा ग्लॉसरी कैन आल्सो बी एडेड। इसी तरह सेल्फ मार्किंग, कोई लेसन जो हैं वो हो सकते हैं, क्विजेज जो हैं, क्विजेज के क्वेश्चन जो हैं उनको मॉडल क्वेश्चन बैंक के मदद से इसमें ऐड किया जा सकता है। इसी तरह अगर सेल्फ कंटेंट कोई मटेरियल, सेल्फ कंटेंट एनालिसिस या सेल्फ कंटेंट कंटेंट्स पैकेजेस वगैरह, दे कैन आल्सो बी अपलोडेड और बी एडेड इन द एक्टिविटीज। इसी तरह कोई सर्वे है, कोई विकी के जरिए कोई हम स्टूडेंट्स ने डिसाइड करना है व्हाट एंड हु कैन ऐड इट एंड व्हाट, वो भी हो सकता है। वर्कशॉप से रिलेटेड कोई एक्टिविटी है वो भी ऐड की जा सकती है।
सर्वे से मुराद यहाँ पे कोई ऑलरेडी एग्जिस्टिंग क्वेश्चनेयर है वो ऐड किया गया है, सर्वे किया जा रहा है, या स्टूडेंट्स को भी ये कहा जा सकता है कि इस सर्वे में कोई क्वेश्चंस जो हैं वो सजेस्ट करना चाहें, कोई इन्फॉर्मेशन अगर मिसिंग है तो उसके ऊपर वो कमेंट कर सकते हैं, वो ऐड कर सकते हैं। इसी तरह ये सारी एक्टिविटीज़ वगैरह ये हम इसमें शो कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, आज के लेक्चर में हमने क्रिएटिंग न्यू कोर्स हमने डिस्कस किया, फिर उसके बाद इसके साथ हमने लर्न किया कि इसको स्टार्ट कैसे करते हैं। जब हम न्यू कोर्स क्रिएट करते हैं तो उसको स्टार्ट कैसे करते हैं। ये पेज मैंने स्क्रीनशॉट की मदद से आपके साथ शेयर किया, जिसके लेफ्ट और राइट पे जो है वो फंक्शंस हैं, और जो दरमियान का जो एरिया है वो हमारा एक्टिविटी वर्क एरिया है जिसमें हम वर्क कर सकते हैं। इनमें एडिटिंग जो है वो बहुत अहम बटन है, हमने आज इसको बहुत ज़्यादा फोकस किया, हमने डिस्कस किया कि एडिटिंग में क्या कुछ किया जा सकता है। ये वो सारी एक्टिविटीज़ हैं जो एडिटिंग में हम परफॉर्म कर सकते हैं। इसके अलावा एलिमेंट्स ऑफ द कोर्स में हमने डिस्कस किया, और फिर कुछ स्पेसिफिक आईकॉन्स जो है वो मैंने आपके साथ शेयर किए कि ये आईकॉन्स जो हैं किस तरीके से यूज़फुल हो सकते हैं कोर्स को ज़्यादा एक्टिव बनाने के लिए, और स्टूडेंट्स के साथ किस तरह से इंटरएक्टिव सेक्शन जो है वो किए जा सकते हैं, बाय एडिंग ब्लॉक्स, बाय रिमूविंग ब्लॉक्स, बाय एडिटिंग ब्लॉक्स। इसी तरह कोर्स की मैनेजमेंट में फिर मैंने बताया कि आप इसमें ग्रेडिंग किस तरह कर सकते हैं, इसकी सेटिंग किस तरह हो सकता है, बैकअप किस तरह क्रिएट किया जा सकता है, और अगर हम पब्लिश करना चाहें या हम लेटर स्टेज पे फील करें कि नहीं इसमें कोई गलती है और इसको रिफ्रेश करने की ज़रूरत है, रीसेट करने की ज़रूरत है, तो रीसेट का बटन हम ऑन करके। फिर क्वेश्चन बैंक के बारे में मैंने बताया। इसी तरह ये सारी चीज़ें हमने ये डिटेल से डिस्कस की हैं। फिर मैंने ये बताया कि हम इसमें मज़ीद रिसोर्सेज किस तरह से ऐड कर सकते हैं, और वो कौन कौन से रिसोर्सेज हैं जो ऐड की जा सकती हैं। रिसोर्सेज के अलावा हमने ये भी सीखा, ये रिसोर्सेज हमने डिस्कस किए कि अगर एक दो फाइल्स हैं उनको किस तरीके से रिसोर्स ऐड रिसोर्स की मदद से हम ऐड कर सकते हैं, और अगर मल्टीपल फाइल्स हैं तो किस तरीके से उनको एक फोल्डर के अंदर फॉर द स्पेस सेविंग एक फोल्डर में डाल के हम किस तरीके से उसको ऐड रिसोर्सेज में डाल सकते हैं। फिर इन रिसोर्सेज को हम लेबल कर सकते हैं, मुख्तलिफ किस्म के लेबल हो सकते हैं जिसमें कोई आईकॉन हो सकता है, कोई ख़ास पिक्चर हो सकती है, या कोई भी चीज़ हम कर सकते हैं। इसी तरह पेज और यूआरएल वगैरह ये भी हम रिसोर्सेज में डाल सकते हैं। इसके अलावा कुछ एक्टिविटीज़ भी हम इसके साथ कोर्स से रिलेटेड एक्टिविटीज़ अगर कोई हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर कोई असाइनमेंट्स हैं, कोई डिस्कशन है, स्टूडेंट को चॉइस दी गई है कि वो डिस्कशन करें, डेटाबेसिस क्विज़ेस से रिलेटेड वगैरह, ये सारी चीज़ें, सर्वे, वर्कशॉप, ऑल दीज थिंग, दिस इज़ व्हाट वी हैव डन इन टुडेज लेक्चर। तो स्टूडेंट्स, आई होप दिस वॉज बेनिफिशियल, दिस वॉज यूजफुल। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में फिर हाजिर होंगे, फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। लेकिन जाते जाते मैं एक एडवाइस करूँगा, लेक्चर को अच्छी तरह पढ़ें, सुने, और प्रैक्टिकल इसका करने की कोशिश करें, और कोशिश करें कि कैंपस को ज़रूर विज़िट करें। कॉमसेट में बहुत बड़ी एक लाइब्रेरी है, बहुत बड़ा एक रिसोर्स है, और यकीनन आपको गाइडलाइंस में ये बताया गया होगा, और इंशाल्लाह इन रिसोर्सेज से आप मुस्तफीद होंगे, और फ्यूचर में अगर आपको टीचर बनना है या एट दिस स्टेज ट्रेनिंग करनी है या आपने कोई मॉड्यूल डेवलप करने हैं तो ये रिसोर्सेज बहुत यूज़फुल हैं। आई होप कि आप इससे बेनिफिट करेंगे, इससे मैक्सिमम फ़ायदा उठाएंगे। अगले लेक्चर तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।